इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने छोटे भाई या छोटी बहन को किसी भी डॉल के साथ रूम में अकेला नहीं छोड़ोगे। तो इस वीडियो में एक छोटी लड़की है जो कि एक कैमरा ऑन करके एक वीडियो बना रही होती है एंड उसके बैक साइड पे उसकी वन ऑफ द फेवरेट डॉल रखी होती है। अब इसके बाद मैं कुछ ज्यादा नहीं बताऊंगा, आप वीडियो में खुद ही देख लो। इन वीडियोस को देखने के बाद ऐसा लगता है कि डॉल्स को बॉयकॉट कर देना चाहिए। अब ये तो मजाक था, लेकिन किस किस के घर में डॉल है कमेंट्स में जरूर